Hello everyone. Hello my dear students. So again we are going to start today our chapter 2, that is Dix, Winston and Cat. Okay, page number 5 of your textbook. Before starting the lecture, we have some warm up exercises. Let's start with it. Discuss the following in groups and write the answers. So you have to discuss it, which famous personalities they have shown you in the pictures. You have to write their names, and first you have to write the name of the famous personality. First one is APJ Abdul Kalam, then Kalpana Chawla, Charlie Chaplin, and this is Einstein. So you have to write the names. Next, guess the type of hardships they must have faced in their childhood and youth. So what hardship they have faced? First, they might be facing the financial problems, then they might be facing they are having lot of they struggle for their food, daily needs, and then they have no school, no fees for their schooling, and no they don't have proper parental who can take care of them. So there are many hardships that they faced. You have to write this warm up part by your own. Okay, so after warm up, the next we are going to go on the chapter, that is Dix, Winston and his cat. Let's see what this chapter tells us about today. And okay, let's begin the chapter. Page number 6. Keep your finger where I am reading. There was once a poor boy called Dick Winston who lived in a small village in the south of England. So this chapter is about a boy whose name is Dick Winston, and he lived in a small village in south of England. He had no proper home, for both his parents had died and he was unkindly treated by many of the villagers. So he was not having the home because his parents died, and he was treated very badly by the villagers because he was not having parents, no home, no one was going to take care of him. One day, Dick overheard someone say that the streets of London were paved with gold, and he decided that he would go there at once and pick his fortune up in gold pieces from the streets, for he thought people might treat him more kindly if he were rich. So what happened? एक बार ऐसा हुआ, डिक ने ओवरहर्ड किया, उसने किसी की बात सुनी कि लंदन में जो स्ट्रीट्स है वहाँ पे गोल्ड ऐसे नीचे लगा हुआ है, पाव्ड है, एंड अगर मैं कोई वो सोचता अगर मैं लंदन जाऊँगा वो स्ट्रीट पे से वो गोल्ड पीस लेकर आऊँगा, मैं बहुत रिच पर्सन बन जाऊँगा और लोग मुझे अच्छी तरीके से ट्रीट करेंगे क्योंकि मैं एक रिच पर्सन हूँ. अब रिच लोगों को लोग अच्छी तरीके से ट्रीट करते. सो यंग डिक सेट आउट टू वॉक टू लंदन. सो डिक ने क्या किया, वो लंदन चलते चलते जाने का उसने डिसाइड कर लिया. ही हैड नॉट गॉन फार व्हेन अ मैन इन अ कार स्टॉप्ड एंड आस्क्ड हिम इफ ही वॉज रनिंग अवे फ्रॉम होम. सो व्हाट हैपेंड कि वो थोड़ी दूर तक ही गया था, तो एक कार्ट वाले ने एट दैट पीरियड हॉर्स कार्ट, बुलक कार्ट, ऐसे कार्ट्स यूज होते थे, तो उसने उनसे रुकाया और पूछा कि क्या तुम घर से भाग रहे हो. आई हैव नो होम, डिक ने आंसर किया कि मेरे पास तो घर ही नहीं है. आई एम ऑन माई वे टू लंदन टू फाइंड माई फॉर्चून. फॉर्चून मीन्स किस्मत, ओके, लक. सो बर्डन ही सेड कि मेरे पास तो घर नहीं है और मैं लंदन जा रहा हूँ ताकि मैं अपनी लक आजमा सकूँ. आई एम गोइंग टू लंदन माई सेल्फ, मैं खुद से ही लंदन जा रहा हूँ, सेड द
मैं भी लंदन जा रहा हूँ, सेड द कार्टर, मीन्स जो उसका ड्राइवर था वो कार्ट का, उसने बोला कि मैं भी लंदन जा रहा हूँ, जम्प अप हियर बिसाइड मी एंड वी विल जर्नी टुगेदर। वो बोलता है ठीक है तुम अंदर आ जाओ, अब हम साथ में मिलके वो जर्नी कंप्लीट करेंगे, मतलब हम साथ में मिलकर लंदन तक पहुंचेंगे। दे अराइव इन लंदन जस्ट बिफोर नाइटफॉल एंड द कार्टर लेफ्ट डिक एंड मेड हिम वे टू एन इन। सो वो जैसे ही वो नाइट मीन्स आधी रात तक वो लंदन पहुंचे, लंदन पहुंचने के बाद वो कार वाले ने उसको डिक को ड्रॉप किया और वो अपने लिए एक रेस्टोरेंट में चला गया। पुअर डिक स्टूड अलोन एंड लुक्ड अराउंड हिम इन डिसमे। बेचारा वो डिक उसको देख रहा था अकेले खड़े रह के, और डिसमे मीन्स ग्रेट डिसअपॉइंटमेंट कि उसने उसको खाने के लिए भी चलो नहीं बोला। वेयर वॉज ऑल दैट फाइन गोल्ड, फिर वो सुनने गा रहे वो सारा गोल्ड कहाँ है। ऑल ही कुड सी वे डर्टी स्ट्रीट्स एंड लॉट ऑफ अनफ्रेंडली पीपल। उसको सिर्फ ये दिखाया जा रहा था कि वो स्ट्रीट पर बहुत सारी घाम थी, बहुत डर्टी था वो स्ट्रीट, और बहुत ज़्यादा अनफ्रेंडली पीपल थे, मतलब जो अनफ्रेंडली पीपल मीन्स बिल्कुल अच्छा ट्रीट नहीं कर रहे थे। ही हैड नो वेयर टू स्लीप एंड इन द एंड ही स्पेंड द नाइट इन द कॉर्नर ऑफ एन एले वेयर ही होप ही वुड कम टू नो हार्म। सो पूरे रात पूरे ना डेक के पास घर था, ना खाने के लिए पैसे थे, सो ही वो हैव टू स्पेंड द नाइट, उसको वो नाइट स्ट्रीट पूरी रात वो स्ट्रीट पर ही रहना पड़ा, और वो एक ऐसी जगह एलिमेंट से कॉर्नर पे जाकर सो गया ताकि उसको कोई हार्म ना करे। द नेक्स्ट मॉर्निंग डिक वोक अप कोल्ड मिजरेबल एंड वेरी हंग्री। अगली सुबह डिक एकदम ठंडी से मिजरेबल, एकदम परेशान और एकदम टेंशन से उठा, और बहुत ज़्यादा हंग्री था। ही वॉन्डर अराउंड बेगिंग फॉर फूड, वो एक दूसरे मतलब इधर से उधर फिर रहा था फूड के लिए। बट अगेन एंड अगेन पीपल शाउटेड एट हिम, हर बार उसको उस पर लोगों ने क्या किया, चिल्लाए गो अवे यू लेजी लेजी फेलो, सबने ये क्या बोले आलसी इंसान जाओ यहाँ से, यू आर वेरी लेजी गो अवे, बी ऑफ विथ यू एंड एम्ड एंग्री ब्लोज एट इट्स हेड। सो कोई कोई तो कोई कोई बोला निकलो जाओ यहाँ से, निकल जाओ, कोई उसको जोर जोर से उसके हेड पे मार रहा। एट लास्ट ही कोलैप्स इन द स्ट्रीट एंड ले दे टू बी टू लुक फर्दर फॉर फूड। एक पॉइंट आया जहाँ पे डिक इतना ज़्यादा वीक हो गया कि वो गिर गया, कोलैप्स्ड हो गया, एंड और उसमें हिम्मत ही नहीं थी कि वो जाके फूड देखे, मतलब ढूंढे। बाय चांस डिक हैड फॉलन इन फ्रंट ऑफ अ हाउस बिलोंगिंग टू अ रिच मर्चेंट कॉल्ड मिस्टर फ्रिट्सियन फ्रिट्सवॉन। सो फ्रिट्स वो ऐसी जगह गिरा जहाँ पर जिस एक ऐसे घर के सामने गिरा जो एक रिच मर्चेंट का घर था, उसका नाम था फ्रिट्स वॉरन। द कुक वॉज ट्राइंग टू ड्राइव डिक अवे, मतलब क्या कर रहा था जो फ्रिट्स का कुक है वो ड्रिफ को हकाल रहा था। When Mr. Fitzwan returned home from inspecting his ships, he stopped and said to Dick, "Why don't you work if you need food?" "I will work," said Dick. Mr. Fitz ने बोला कि तुम काम क्यों नहीं करते जब तुमको खाने की इतनी ज़रूरत है, तुम काम क्यों नहीं करते? Dick बोला मुझे काम करना है, but I know nobody Who will give me anything to do? वो बोलता है कि मुझे कोई भी नहीं पता कि कोई मुझे काम देगा, या मैं यहाँ किसी को भी नहीं जानता ताकि वो मेरे को काम दे सके। सो नेक्स्ट पेज, टेक हिम इन टू द किचन मिस्टर विट्सवारन ऑर्डर द कुक। सो कुक को मिस्टर विट्सवारन ने ऑर्डर किया कि इसको किचन में लेके जाओ। सबसे फीड हिम फर्स्ट एंड देन फाइंड सम वर्क फॉर हिम, सबसे पहले तो हम इसको खाना देंगे और उसके बाद उसके लिए कुछ काम ढूंढेंगे। सो डिक वॉज गिवन अ होम एंड अ लिविंग, डिक को एक घर दिया गया था और वहाँ पे
लिव एक लाइफ दी गई थी. ही हैड अ स्मॉल कॉर्नर ऑफ द एटिक टू स्लीप इन एंड हिज जॉब वॉज टू हेल्प द कुक विद ऑल द पॉट्स एंड पैन्स इन द किचन. सो डिक को एक छोटा सा कॉर्नर दिया गया था, एक छोटी सी जगह दी गई थी जहाँ पे वो सो सकता था, और उसको जॉब ये थी कि वो किचन में जो कुक है उसके साथ पॉट्स और पैन्स धोने में रखने में हेल्प करे. डिक्स लाइफ शुड हैव बीन मच बेटर देन बिफोर बट ही स्टिल हैड टू डिफिकल्टीज टू फेस. डिक की लाइफ पहले से थोड़ी सी बेटर थी, लेकिन फिर भी उसकी लाइफ में बहुत ऐसी दो डिफिकल्टीज थी. द फर्स्ट वॉज दैट द एटिक ही स्लेप्ट इज इन वॉज ओवर रन बाय रैट्स एंड माइस. जो उसको कॉर्नर दिया गया था सोने के लिए, वहाँ पे बहुत सारे रैट्स और माइसेस थे. एट टाइम दे स्कैम्पर्ड ऑल ओवर हिम एंड कीप हिम अवेक. वो हर बार उसके ऊपर से भागते जाते थे, चलते जाते थे, और उसको नींद ही नहीं आती थी. आफ्टर टाइम ही सॉल्व दिस प्रॉब्लम बाय सेविंग द फ्यू पेनीज ही वॉज पेड एंड बाइंग हिमसेल्फ अ कैट. फिर जब उसको पेमेंट मिली, उसने सबसे पहले क्या किया, ये प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन, उसने उस खुद के लिए कैट बाई की. इन नो टाइम एट ऑल द कैट चेस्ड ऑल द रैट्स एंड माइस एंड डिक वॉज एबल टू स्लीप पीसफुली. बहुत कम टाइम में कैट ने क्या करी, सारे रैट्स और माइस को भगा दी और डिक आराम से सोने लगा. द अदर डिफिकल्टी विच वॉज नॉट सो ईजी टू ओवरकम वॉज द कुक्स बैड टेम्पर. जो दूसरी डिफिकल्टी थी डिक की ये थी कि डिक जो उनका उसका कुक था वो बहुत बैड टेम्पर था, मतलब वो बहुत चिल्लाते रहते थे, बहुत गुस्से वाली थी. शी शाउटेड एंड स्क्रीम्ड ऑल डे. वो हर पूरा दिन चिल्लाते रहती थी और एंड वुड स्कोल्ड डिक एंड हिट हिम विद अ वुडन स्पून. और उसको डांटते रहती थी और उसको वुड के चमचे से मारते रहती. इवन व्हेन ही वॉज वर्किंग एज हार्ड एज ही कुड. जितना भी वो हार्ड वर्क करे फिर भी उसको रोज डांटी और रोज मार पड़ती थी. वन नाइट डिक डिसाइडेड ही कुड स्टैंड इट नो मोर. मतलब एक दिन उसने ऐसे डिसाइड किया कि अब वो यहाँ पर नहीं रह सकता. अर्ली द नेक्स्ट मॉर्निंग बिफोर द कुक वॉज अप ही सेट आउट विद हिज कैट टू सीक हिज फॉर्चून एल्सवेयर. सो वो क्या बोलता, मैं यहाँ पर नहीं रह सकता. और वो अगले ही दिन जाकर किसी वो और उसकी कैट कहीं और जाके अपना लक ट्राई करें. द टू ऑफ देम वॉक्ड एज फार एज हॉलोवे ऑन देयर वे आउट टू लंडन. देन डिक सैट डाउन ऑन अ स्टोन टू रेस्ट. फिर डिक ने क्या किया, डिक वो लोग लंबा वॉक किए और पूरी स्ट्रीट्स पर वॉक किए और डिक एक स्टोन पर बैठ गया. इट वॉज फर्स्ट ऑफ नवम्बर. वो डेट फर्स्ट ऑफ नवम्बर था. ऑल सेंट्स डे एंड द चर्च बेल्स वेर रिंगिंग. जो पूरे सेंट्स है ना चर्च में गैदर हुए थे और बेल क्या हो रही थी, रिंग हो रही थी. As Dick sat and listened, it seemed they were singing out a message for him. जैसे डिक बैठा और उसे सुन रहा था तो डिक को क्या लगा कि डिक थॉट दैट द मैसेज वॉज फॉर हिम. डिक को लगा कि वो मैसेज डिक के लिए. टर्न अगेन द मैसेज वॉज, क्या सॉन्ग आ रहे थे, क्या रिंगिंग हो रहा था. टर्न अगेन Pittington, though worthy citizen, Lord Mayor of London. Lord Mayor of London, said Dick, I should like to be Lord Mayor and ride in a fine coach. Dick sochta ki main na Lord Mayor hona chahiye London ka aur main ek ekdam achhe se coach pe ride karunga. I can put up with a few scolding from the cook if that is what is in store for me. वो बताया कि अगर मुझे लॉर्ड मेयर बनने के लिए तो कुक की थोड़ी डांटी खानी भी पड़ी तो कोई बात नहीं, मैं डांटी खा लूँगा. सो डिक एंड हिज कैट रिट्रेस द स्टेप्स टू मिस्टर फिट्ज़वारेन्स हाउस
Luckily, they were able to slip back before they had been missed. मतलब वो सबके उठने से पहले आराम से आकर अपने रूम में बैठ गया. नाउ मिस्टर विट्सवैरन यूज टू सेंड शिप्स फॉर अक्रॉस द सी टू ट्रेड विद अदर कंट्रीज. ही वुड लोड अ शिप विद गुड्स फॉर द कैप्टन एंड शिप्स क्रू टू सेल इन फार अवे प्लेसेस एंड देन they would bring back goods that could be sold at home. So which parent ka kya business tha, wo ships ke through goods ek place se dusri place sell karte the and he used to jo goods bik gaya wo goods ka acha khasa amount aata tha. One day he called his household together. I am sending a ship to the African coast to trade, he said. Would any of you like to send something of yours on to? वो अपने घर के सारे वर्कर्स को हाउस होल्ड्स को जमा करता और फिर एंड उनको बोलता है कि मैं अफ्रीकन कोस्ट पर अपनी शिप भेज रहा. क्या कोई चाहता है कि अपने घर कुछ भेजे या किसी के पास कुछ है जो वो शेयर करना चाहता है. You can then share in the profits if the voyage is successful. अगर business के लिए भी कोई कुछ देना चाहता है तो वो दे सकता है. वो अगर उसका profit हुआ तो हम उसे उसका amount देंगे. Everyone produced something except for Dix, who had nothing to offer. सब ने कुछ ना कुछ दिए पर Dix ने कुछ भी नहीं, because Dix के पास कुछ नहीं था. Have you nothing of your own, Dick? Asked Mr. Fitzwarren kindly. Fitzwarren ने उसे पूछा, बेटा आपके पास कुछ भी नहीं है देने के लिए, आपके खुद का, you have nothing? And Dick replied, only my cat. वो बोलता कि सिर्फ मेरे पास मेरी cat है. Then let your cat go on the ship, said Mr. Fitzwarren. So Fitzwarren क्या बोलता कि ठीक है तुम्हारी कैट को शिप पर जाने दो. हिज डॉटर एलिस सेड, डिक लव्स हिज कैट, लेट मी पुट समथिंग इन फॉर हिम. सो एलिस क्या बोलती है फिट्ज़वेरन को कि डिक्स को कैट बहुत पसंद है, मैं उसकी तरफ से कुछ डाल देती. बट हर फादर सेड, नो इट मस्ट बी हिज, नॉट समथिंग बिलोंगिंग टू समवन एल्स. फिट्ज़ बोलता नहीं तुम नहीं डालेंगे, बिकॉज ये उसका होना चाहिए किसी और का नहीं. सो डिक फेच्ड हिज कैट एंड सेड गुड बाय टू इट सैडली. द कैप्टन ऑफ द शिप वॉज डिलाइटेड फॉर द कैट वॉज एन एक्सलेंट माउसर एंड सो ही हैड रैट्स एंड माइस ऑन हिज वॉयजेस. तो डिक क्या कहता है, वो कैट को दे देता और उसको गुड बाय बोलता एकदम सैडली. कैप्टन बहुत ज़्यादा खुश हो जाता कि कैट हमारे अगर शिप में रहेंगी तो कोई भी चूहे हमारे गुड्स को हार्म नहीं करेंगे. आफ्टर सम मंथ द शिप अराइव्ड एट अ प्लेस ऑन द अफ्रीकन कोस्ट बारबरी वेयर पीपल कॉल द मोर्स लिफ्ट. द कैप्टन सेंड अ मैसेज टू द किंग टू से ही हैड फाइन गुड्स फॉर सेल and he was invited to the palace to show them. While he was talking to the king and queen, some dishes of food were brought in. But almost immediately, rats and mice ran up and before the captain's eyes ate all the food. So, जैसे captain king के palace में गया, तो वो अपनी चीजें बताने लगा. जैसे वो चीजें बताने लगे तो कैप्टन के लिए किंग और क्वीन ने कुछ खाने के लिए अरेंज कर दिया. जैसे खाने का प्लेट सामने ही माइस और रैट्स भाग कर आए और वो खाने की प्लेट में से खाना खा लिए कैप्टन के सामने. द कैप्टन वॉज एस्टोनिश्ड एंड आस्क इफ दिस वॉज व्हाट नॉर्मली हैपेंड. कैप्टन एकदम परेशान हो गया कि अभी ये प्लेट रखा और प्लेट रखे और इतनी जल्दी इतने सारे चूहे और माइस आके ऐसे कैसे खा सकते हैं, नॉर्मली ऐसा होता है क्या. अलास यस केम द रिप्लाई.
तो किंग ने बोला हाँ ऐसा ही हो रहा है, द कंट्री इज सफरिंग फ्रॉम अ प्लेग ऑफ रैट्स एंड माइस एंड वी कैन नॉट गेट रिड ऑफ देम। वो बोला कि हमारी कंट्री प्लेग के वजह से, प्लेग इज द नेम ऑफ अ डिजीज जो माइस और रैट्स की वजह से कॉज हुई, तो हमारी कंट्री में प्लेग है और हम लोग उससे उनसे बिल्कुल भी रेड नहीं हो रहा, हम उनसे बिल्कुल भी छुटकारा नहीं पा रहे। आई थिंक आई मे हैव द आंसर ऑन माई शिप। वो बोलते सेट द कैप्टन, कैप्टन बोलते कि इसका आंसर मुझे मेरे शिप पर है। एंड ही सेंड अ मैसेज आस्किंग फॉर डिक्स कैट टू बी ब्रॉट टू द पैलेस। सो कैप्टन ने अपने को वर्कर्स को मैसेज भेजा कि डिक्स की जो कैट है वो पैलेस में लेकर। मोर फूड वॉज लेट आउट एंड द कैट्स एंड माइस अपियर्ड एज बिफोर। द कैट इमीडिएटली बाउंस्ड किलिंग एटलीस्ट अ डजन बिफोर दे स्कैटर्ड। एवरीवन वॉज डिलाइटेड एंड द क्वीन आस्क्ड व्हाट डू यू कॉल दिस एनिमल। सो व्हाट हैपेंड, अब जैसे डिक्स की कैट को पैलेस में लेकर आया और खाना रखे, जैसे खाना रखे बहुत सारे रैट्स जमा हो गए। जैसे रैट्स जमा हो गए, ये कैट ने वो डजन्स ऑफ रैट्स को एक साथ पकड़ के उसको किल करते गई और उसी तरह थोड़े रैट्स की क्वांटिटी कम होने लगी। तो किंग और क्वीन बहुत ज़्यादा खुश हो गए। तो क्वीन पूछती कि आप ये रैट को क्या बुलाते। पुस इज द नेम शी आंसर टू, सेड द कैप्टन। एंड व्हेन द क्वीन कॉल्ड पुस पुस द कैट वेंट ओवर टू हर एंड प्रूड। सो कैप्टन बोलता कि इसका नाम पुस है और क्वीन जैसे ही पुस पुस बोलती है तो कैट उसके पास जाती और उसको लीक करने। द क्वीन वॉज अ लिटिल अलार्म्ड एट फर्स्ट एज शी हैड सीन हाउ फियरफुली द कैट हैड। तो क्वीन एकदम परेशान हुई कि मेरे इतनी जल्दी आवाज़ देने पर कैट कैसे आ गई करके। अटैक द रैट्स एंड माइस बट द कैप्टन टोल्ड हर नॉट टू बी एनशियस। पुस इज वेरी फ्रेंडली विद पीपल। सो क्वीन थोड़ा कैट से डरने लगी थी बट कैप्टन बोला कि डरो मत, पुस पीपल के साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली रहती। एंड कुल सून रिड योर किंगडम ऑफ रैट्स एंड माइस, और ये बहुत जल्द आपके किंगडम के रैट्स और माइस को ख़त्म कर देंगी। आई विल गिव ग्रेट वेल्थ टू ओन दिस एनिमल, सेड द क्वीन। सो वो बोलती कि मैंने ये एनिमल को ख़रीदने के लिए बहुत ज़्यादा आपको पैसे दूंगी करके। सो द कैप्टन बिगेन बार्गेनिंग एंड इट वॉज एग्रीड दैट द किंग वुड बाय द होल कार्गो फ्रॉम मिस्टर विट्ज़वैलेन्स शिप टू पे अ फाइन प्राइस फॉर इट एंड फॉर द रैट कैट अलोन द किंग पेड 10 times द सम्स अगेन। सो कैप्टन बार्गेनिंग करते करते बार्गेनिंग किंग ऐसे नतीजे पर पहुँचता कि फिट्ज़वैलेन के लिए जो किंग है वो एक शिप का कार्गो की शिप खरीद कर उसको प्राइस में दे देता। व्हेन द शिप केम बैक टू द पोर्ट ऑफ लंदन द कैप्टन शोड मिस्टर फिट्ज़वैलेन द गोल्ड एंड ज्वेल्स ही हैड ब्रॉट फ्रॉम बारबरी एंड टोल्ड हिम द स्टोरी ऑफ द कैट। द मर्चेंट सेट फॉर डिक, फ्रॉम नाउ ऑन डिक ही सेट वी शुड ऑल कॉल यू मिस्टर विंगटन फॉर यू आर अ रिच मैन। सो कैप्टन जैसे ही पोर्ट पर आता वो मिस्टर फ्रिट्स को गोल्ड्स और ज्वेलरीज देता एंड वो पूरी कैट की स्टोरी बताता। एंड जैसे ही वो डिक के पास जाता तो डिक को बोलता कि आज से तुम बहुत रिच मैन बन गए हो। मिस्टर फिट्ज़वैलेन देन पेड हिम ऑल द मनी कैप्टन हैड रिसीव फ्रॉम द कैट। सो मिस्टर फिट्ज़वैलेन ने जो भी पैसा उसको किंग ने दिया था वो कैट के बदले वो पूरा वो डिक को दे देता। फ्रॉम दिस टाइम ऑन डिक वर्क विद मिस्टर फिट्ज़वैलेन एंड बिकेम अ सक्सेसफुल मर्चेंट हिमसेल्फ।
He married Mr. Finn's parent daughter, Alice, and three times he was elected Lord Mayor of London. So, उस दिन के बाद से डिक मिस्टर फिट्ज़वेरन के साथ काम करने लगा और वो एक अच्छा मर्चेंट बन गया. देन उसने मिस्टर फिट्ज़वेरन की डॉटर से शादी किया और वो तीन बार इलेक्ट हुआ लॉर्ड मेयर ऑफ लंदन के लिए. ही वॉज ऑल्सो इन टाइम नाइटेड बाय द किंग एंड बिकम सर रिचर्ड विंडसर. सो वो बहुत हाईली ऑनर्ड हो गया था एंड उसका नाम पड़ गया था सर रिचर्ड विंस्टन. ही वॉज नॉट ओनली फेमस बट ही वॉज पॉपुलर टू. वो सिर्फ फेमस नहीं था, वो पॉपुलर भी था. फॉर ही ऑलवेज हेल्प द पुअर विथ हिज मनी. सो वो पॉपुलर होने के साथ साथ, फेमस होने के साथ साथ, उस वो पुअर लोगों की हमेशा हेल्प करता. समटाइम वेन ही वॉज ओल्ड he will tell his grandchildren the story of his cab and how the bells of London had called him back when he was only a poor boy. So वो जब old हो गया वो अपनी story अपने grandchildren को बताता कि उसकी cab के वजह से और उसके जो bells है London में, जो church में bell बजे थे उसके वजह से वो आज कहाँ पहुँच गया. So the turn again brings down the worthy city citizen Lord Mayor of London. Okay, these are the words. The next we will you have to solve this. Remove the FX and write the root word. Okay, here we have to write the root words. Successful, the root word of success is successful is success. Okay, retrace, trace, immediate, mouse. Okay, these are the root words because we have in this we have to find the real word. Okay, successful, so the real word is success. Immediately, the real word is immediate. Retrace, trace, mouse. Okay, in the homework you will read the chapter, learn and write meanings which are given on side columns, and you will learn and write question number A, B 3 times and write the summary of the chapter. Means chapter at glance likhna hai aapko ki aapko isme kya samjha, and about Dick Fitzwarren and the process of the. Okay, so thank you and I'll see you in the next lecture.